हेलो दोस्तों, ये पेंटर साहब को देखो किस तरह डीजल टाकी पे डीजल लिख रहा है। आप सोच भी नहीं सकते, ऐसे स्पेलिंग सामने लेकर आते एकदम जादू हो गया भाई। इनका पेंटिंग देखेंगे ना बहुत टाइम पास होता है, पूरा दिन भर भी खड़ा होकर आप देखेंगे ना भाई, कभी आपको बोर नहीं लगेगा। ये पेंटर सिर्फ गैरेज में ही मिलेगा, जहाँ पर बड़ा बड़ा ट्रक में और गाड़ी में सब में आके नंबर प्लेट नंबर लिखते हैं। और कुछ भी आप शायरी लिखा सकते हैं या कुछ भी आप लिखा सकते हैं, कुछ भी फोटो भी बना सकते हैं भाई। ये बनाएंगे ना तो उसी टाइम में आप खड़ा रहेंगे, पूरा दिन भर भी आपको बोर नहीं लगेगा मेरा भाई। इतना अच्छा काम है इनका भाई, देखते देखते पूरा दिन निकल जाएगा, फिर भी कभी आपको बोर नहीं लगेगा मेरा भाई। बहुत बढ़िया पेंटिंग करते हैं भाई, ये सिर्फ गैरेज में मिलते मेरा भाई। बहुत देखने में बहुत अच्छा लगता मेरा भाई। देखो किस तरह स्पेलिंग को एकदम आपका सामने वीडियो में आपको देखने में ऐसा लग रहा है, लेकिन हकीकत में आपको सामने खड़ा होकर आप देखेंगे ना भाई, इसका मजा ही कुछ और है भाई।